दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल ओल्टेक ट्रिक में। और आज के इस वीडियो में हम रिपेयर करेंगे ये ज़ेब्रोनिक्स का ब्लूटूथ स्पीकर। और इस ब्लूटूथ स्पीकर में जो प्रॉब्लम है वो ये है कि इसका जो चार्जिंग जैक है वो यहाँ से टूट गया है। तो इसे हम कैसे रिपेयर कर पाएंगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाऊँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ आप देखिए दोस्तों, ये इसी कंडीशन में मेरे पास रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। तो ये पहले से ही कस्टमर ने इसे ओपन कर लिया था, पर उनसे इसकी जो चार्जिंग जैक है वो यहाँ पर ठीक नहीं हुई है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं, इसका जो बैक कवर है। तो आप देखिए यहाँ पर इसका जो सर्किट है इसको हम थोड़ा बाहर निकाल देते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर इसकी जो प्रिंट है, प्रिंट टूटी हुई है और जो चार्जिंग जैक है वो पूरा उखड़ा हुआ है। आप देखिए, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो देखिए आप यहाँ पर, और इसकी जो चार्जिंग पिन है ये भी उन्होंने भेजी है साथ में, ये देखिए। तो ये चार्जिंग पिन हम कैसे लगाएंगे बिना हमारी एसएमडी मशीन के। तो इसकी एक जो मेन प्रिंट है आप देखिए यहाँ से, ये मेन प्रिंट भी टूटी हुई है और बाकी ये प्रिंट ठीक है और इसकी ये प्रिंट ठीक है। यानी कि ये जो चार्जिंग पिन जब उखड़ी हुई थी तो इसमें से इसकी जो प्रिंट है ये प्रिंट टूट के इसी में चिपकी हुई है। तो ये सब हमें फिक्स करना है। तो यहाँ पर जो प्रिंट टूटी हुई है उस पर थोड़े से स्क्रैचेस हमको बना लेने हैं, ये आप देखिए यहाँ पर, ताकि जो शोल्डरिंग है वो आसानी से हो सके। तो देखिए आप यहाँ पर, मैं तो डीशोल्डरिंग वायर से पहले इसका जो शोल्डरिंग है तो पहले सारा रिमूव करेंगे हम। देखिए आप, ताकि हमारी जो चार्जिंग जैक है वो ठीक से लग सके। तो अब आप यहाँ देखिए दोस्तों, इसमें जो होल हैं होल हो गए हैं और इसका जो अंदर का शोल्डरिंग है ये भी निकल गया है सारा। देखिए इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, ये देखिए। अब यहाँ पर जो होल हैं वो आपको दिखाई देंगे, या ये देखिए आप। और अब यहाँ पर हमारी जो चार्जिंग जैक है वो आसानी से लग जाएगी। तो पहले जो चार्जिंग जैक है इसको इंसर्ट कर देते हैं यहाँ पर इस तरह से, ये देखिए आप। तो चार्जिंग जैक दोस्तों यहाँ पर इंसर्ट हो गई है, ये देखिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो चार्जिंग जैक है ये हमने फिक्स कर दी है, देखिए आप। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। और अब पहले दोस्तों हमें करना क्या है कि साइड में से जो शोल्डरिंग है पहले शोल्डरिंग लगा देना है अच्छे से, ताकि जो चार्जिंग जैक है ये ठीक से फिट हो सके और उखड़े नहीं बार बार। तो देखिए आप, तो ये देखिए आप। और अब थोड़ा सा शोल्डरिंग यहाँ पर भी लगा देते हैं पीछे इसके बैक साइड में। और थोड़ा सा शोल्डरिंग हम इस साइड भी लगा देते हैं। तो अब आप देखिए यहाँ पर जो चार्जिंग जैक है ये मैंने काफ़ी बढ़िया तरीके से शोल्डरिंग कर दी है। और अब इसकी जो प्रिंट है, प्रिंट को भी हमें शोल्डरिंग करना है। तो प्रिंट हमने यहाँ पर पहले ही निकाल दी थी इसकी, यहाँ पर देखिए ये रही इसकी प्रिंट। तो यहाँ देखिए दोस्तों, हमने ये जो चार्जिंग जैक है इसको अच्छे से शोल्डरिंग कर दिया है। और इसका जो प्रिंट टूटा हुआ था इस प्रिंट पर हमने एक जंपर मार दिया है। हम देखिए यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि ये यहाँ से इसकी जो सप्लाई थी ये ब्रेक हो गई थी। अब दोस्तों यहाँ पर इसकी जो चार्जिंग जैक है इसको लगा के देख लेते हैं हम, क्योंकि चार्जिंग जैक तो हमने यहाँ पर शोल्डरिंग कर दी है काफ़ी बढ़िया तरीके से। तो ये आप देखिए,
अब इसकी जो चार्जिंग यहाँ पर इंडिकेटर है ये अच्छे से वर्क कर रहा है, और यहाँ पर जो सप्लाई है वो भी हम चेक कर लेते हैं आ रही है या नहीं। तो आप वीडियो में बने रहिए। तो ये रहा इसका बैटरी का टर्मिनल। तो इस पर ये आप देखिए, यहाँ पर जो चार्जिंग है वो यहाँ पर 3.67 वोल्टेज यहाँ पर आ रही है, और इसको निकाल के भी हम चेक कर लेते हैं एक बार। तो देखिए आप 3.62 वोल्टेज यहाँ पर आ रही है, और अब चार्जिंग लगा के चेक करते हैं। 3.78 वोल्ट यहाँ पर आ रहा है, यानी कि जो बैटरी है वो चार्ज होने लगी है। पहले इसको फिट कर लेते हैं, फिर इसकी टेस्टिंग जो है वो हम करके देखेंगे। तो आप वीडियो में बने रहिए। तो ये दोस्तों फिट हो गया है, और इसके जो स्क्रू हैं वो है नहीं मेरे पास, क्योंकि कस्टमर ने इसको ओपन कर लिया था पहले ही। तो चलिए इसको पहले यहाँ से मैं ठीक से रख लेता हूँ, और पहले जो इसका पावर है इसको ऑन करके देखते हैं ऑन होता है या नहीं। तो ये देखिए, ये रहा इसका मॉडल नंबर ज़ेब्रोनिक BRRL100। इसको कनेक्ट कर लेता हूँ मैं। ZBarrel100 is now connected. तो यहाँ पर ये कनेक्ट हो गया है, देखिए आप, ज़ेब्रोनिक BRRL100। तो चलिए अब इसका जो साउंड है साउंड टेस्ट करके देख लेते हैं वर्क कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पर मैं साउंड प्ले कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो वॉल्यूम है वो बढ़ा लेते हैं। और एक बार और इसकी जो चार्जिंग है वो लगा के देख लेते हैं। तो देखिए आप, जो चार्जिंग है वो वर्क कर रही है, और जो हमारा साउंड सिस्टम है वो काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है, ये आप देख सकते हैं। तो इस तरह से हमने जो ज़ेब्रोनिक का ब्लूटूथ स्पीकर था इसको रिपेयर कर लिया है। इसमें जो प्रॉब्लम थी वो थी इसकी चार्जिंग जैक की। तो उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। तो मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।